नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हां, आइए आज हम सभी श्वास संस्थान के रोग और उनकी चिकित्सा के बारे में जानते हैं। सबसे पहला नंबर लेते हैं खांसी को। जी हां, खांसी रोग को दूर करने के लिए कुछ एक होममेड रेमेडीज़ के बारे में जानते हैं। वैसे तो 3 सप्ताह से ज़्यादा, अगर 4 सप्ताह से आपको खांसी है तो टीबी की संभावना भी हो सकती है, इसलिए डॉक्टर से कंसल्ट करना बेहद ज़रूरी हो जाता है। लेकिन पहले से ही खांसी से बचे रहना ज़्यादा बेहतर है, और अगर आपको अभी हुई है तो ये औषधियाँ आप प्रयोग कर सकते हैं, बेहद ही कारगर औषधियाँ हैं। 20 ग्राम गेहूं और 9 ग्राम सेंधा नमक को 2.50 मिलीग्राम जल में औंटा करके तिहाई पानी शेष रहने पर सेवन करने से 7 दिन में खांसी जड़ मूल से नष्ट हो जाती है। इसके अलावा मक्के का भुट्टा जला करके उसकी राख पीस लीजिए, इसमें स्वाद के अनुसार सेंधा नमक मिला लीजिए। इसे 1/4 चम्मच की मात्रा में हर रोज़ 4 बार गर्म पानी से लीजिए। खांसी, जुकाम और कुकर खांसी यानी कि काली खांसी जिसे हम बोलते हैं, उसमें लाभ होता है। दूध में 5 पीपल डाल करके गर्म करना है आपको, फिर शक्कर डालकर सुबह शाम दिन में 2 बार सेवन करना है। इससे खांसी, जुकाम, दमा, फेफड़े की कमजोरी, श्वास नली के रोग, आरंभिक टीबी यानी कि टीबी जब शुरुआती दौर में हो, वो वीर्य की कमी एवं कमजोरी दूर होकर के शरीर को शक्ति प्राप्त होती है। ये बेहद ही कारगर औषधि है। देशी घी और गुड़ को आग पर भली भांति गर्म कीजिए, पिघलने पर रोगी को खिलाइए। छाती पर घी और सेंधा नमक मिला करके मालिश कीजिए, इससे पुरानी खांसी ठीक हो जाती है। घी 1 चम्मच, मिश्री 1 चम्मच और काली मिर्च 15 नग मिला करके सुबह शाम 2 बार चाटने से सूखी खांसी और गला बैठना ठीक हो जाता है। बच्चे को खांसी आती हो तो उसके सीने पर सरसों के तेल की मालिश कीजिए। श्वास हो, कफ जमा हो तो सरसों के तेल में सेंधा नमक मिला करके मालिश कीजिए। इस प्रयोग से श्वास में लाभ होता है और कफ की गांठें निकल जाती हैं। यदि सर्दी लग करके सूखी खांसी हो तो तिल और मिश्री 4-4 चम्मच मिला करके 1 गिलास जल में इतना उबालें कि आधा पानी शेष रह जाए, फिर इसे पी लें। इस प्रयोग को हर रोज़ 3 बार करें, आपको अवश्य लाभ होगा। खांसी जुकाम होने पर 100 ग्राम गुड़ में पीसी हुई सौंठ और काली मिर्च 1-1 चम्मच मिला लें। इसके बाद इसकी 4 मात्राएं बना करके दिन में 4 बार खाएं। यह एक लाभकारी प्रयोग है आप सभी के लिए। आधा ग्राम फिटकिरी शहद में मिला करके चाटने से दमा, खांसी में आराम आ जाता है। 1 चाय का चम्मच पीसी हुई फिटकिरी आधा कप गुलाब जल में मिला करके दिन में 2 बार सुबह शाम पीने से दमा रोग ठीक हो जाता है। लौंग और अनार के छिलके बराबर मात्रा में पीसकर इसको 1/4 चम्मच की मात्रा में ले करके आधा चम्मच शहद में मिला करके हर रोज़ 3 बार चाटने से खांसी ठीक हो जाती है। खांसी जब भी हो तो आपको अपना खास ख्याल रखना चाहिए, क्योंकि अगर आपने लापरवाही बरती तो वो टीबी का रूप ले सकता है। इसलिए जब तक ये टीबी का रूप ले, उससे पहले इसका इलाज करना ज़्यादा ज़रूरी होता है। आइए कुछ अन्य प्रयोग जान लेते हैं। सौंफ और अजवाइन 2-2 चम्मच आधा किलो जल में उबाल करके 2 चम्मच शहद मिला करके छान लें। इस दवा को 3 चम्मच प्रत्येक घंटे पर पिलाने से बच्चों की खांसी दूर हो जाती है। खांसी एवं गले, सीने में घबराहट हो तो गर्म पानी में हल्दी एवं नमक घोल करके पिलाएं। हल्दी का छोटा सा टुकड़ा मुख में रख करके चूसते रहने से भी खांसी नहीं आती है, या फिर हल्दी को भून करके भी आप मुख में रख सकते हैं। 1 चम्मच पीसी हुई काली मिर्च 60 ग्राम गुड़ में मिला करके गोलियां बनाकर सुबह शाम चूसने से हर प्रकार की खांसी में लाभ होता है। 10 काली मिर्च 1 गिलास जल में उबाल करके पीना भी काफ़ी उपयोगी रहता है। इसके अलावा आइए आज का आखिरी प्रयोग जान लेते हैं खांसी के लिए। 30 काली मिर्च पीस करके 2 कप पानी में उबालिए। 1/4 पानी शेष रहने पर छान कर 1 चम्मच शहद मिला करके सुबह शाम पीने से खांसी, कफ, गले में कफ लगे रहना ठीक हो जाता है। अथवा 10 नग काली मिर्च, 15 नग तुलसी के पत्ते शहद में मिला करके हर रोज़ 3 बार चाटने से गले में जमा बलगम, कफ बाहर निकल करके गला साफ हो जाता है। ये सिंगरों के लिए भी बहुत ही अच्छा माना जाता है प्रयोग। जी हाँ दोस्तों, तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए खांसी को दूर करने से रिलेटेड। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ेंगे एक और बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।